بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حبك الشيء يعمي ويصم جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ تمہارا کسی چیز سے محبت رکھنا یہ یعنی انسان کا کسی چیز سے شدید محبت رکھنا یہ اس کو اندھا اور بہرا بنا دیتا ہے. ترجمہ سمجھ میں آیا؟ تمہارا کسی چیز سے شدید محبت رکھنا یہ تمہیں اندھا اور بہرا بنا دیتا ہے. حب کہتے ہیں محبت کو, اعمى کہتے ہیں اندھے کو, اور اسم عربی میں کہتے ہیں بہرے کو. تو تمہارا کسی چیز کی محبت میں مبتلا ہونا یہ تمہیں اندھا اور بہرا بنا دیتا ہے. ترجمہ سمجھ میں آیا؟ اور یہ حقیقت بھی ہے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حدیث مبارکہ میں بیان فرمائی ہے کہ انسان بعض مرتبہ کسی بھی چیز کا, انسان یا جانور یا کوئی بھی, چاہے غیر جاندار ہو, مال ہو, مادیات ہو, اسباب ہو, انسان دل میں اس طرح محبت اس کی بعض مرتبہ بسا لیتا ہے کہ انسان اس کی محبت میں اندھا اور بہرا بن جاتا ہے. یہاں پر فرمایا اندھا اور بہرا بننا یہ حقیقت میں نہیں ہے بلکہ مجازن ذکر کیا, جیسے ہم لوگ اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں نا کہ بھئی تم فلاں کی محبت میں اندھے ہو گئے ہو, تو اس کو تو آنکھوں سے نظر آ رہا ہوتا ہے, تو ہم یہ کیوں تعبیر کرتے ہیں کہ تم فلاں کی محبت میں اندھے ہو گئے ہو, فلاں کی تقلید میں اندھے ہو گئے ہو. یعنی اتنی شدید یعنی تمہارے دل میں فلاں کی محبت آ چکی ہے کہ اس کے سوا تمہیں کچھ نظر ہی نہیں آ رہا. تو بعض مرتبہ کسی چیز کی محبت انسان اتنی دل میں بسا لیتا ہے کہ اس کی وجہ سے انسان اس چیز میں, اس شخص میں, اس فرد میں, اس انسان میں, جانور ہے, چیز ہے, اگر اس میں کوئی برائی بھی ہو تو انسان کو برائی بھی نظر نہیں آتی, کوئی غلط بات ہو تو وہ بھی نظر نہیں آتی. اور یہ انسان کی فطرت ہے کہ انسان جس چیز سے بہت زیادہ یا شدت کے ساتھ محبت کرنے لگتا ہے اس کی برائیوں سے وہ اندھا بن جاتا ہے, اس کو اس کی برائیاں, وہ برائیاں نظر نہیں آتی, اس میں اس کی نظر آتی ہے, اور نہ انسان اس کی برائی سن سکتا ہے, بہرا بن جاتا ہے اس کی برائی سننے سے. اگر کوئی اصلاح کی کوشش کرتا ہے تو اس کو اس کی بات بری لگتی ہے, یہ ایسا ہو جاتا ہے جیسا کہ بہرا ہے, اس نے سنا ہی نہیں. تو اس درجے کی محبت سے منع کیا گیا ہے کہ مخلوق میں کسی کو دل میں اس درجے کی جگہ دی جائے. یاد رکھیں کہ اس کے حقدار کہ انسان شدید محبت کرے وہ صرف اللہ. سمجھ میں آ رہی ہے؟ قرآن کریم میں اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں والذین آمنوا اشد حبا للہ, کہ جو ایمان والے ہوتے ہیں وہ اللہ پاک سے شدید ترین محبت رکھتے ہیں. تو ایک صاحب ایمان کو بھی اس طرح ہونا چاہیے. اور پھر ظاہری بات ہے ہر چیز کے مراتب اور درجات ہوتے ہیں کہ انسان سب سے زیادہ محبت دل میں جو رکھے وہ اللہ پاک کی ذات کی رکھے. پھر اسی طریقے سے اپنے پیارے پیغمبر نبی آخر الزمان جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, انبیاء ہیں, صحابہ ہیں, اولیاء ہیں, بزرگ ہستیاں ہیں, اپنے والدین ہیں, اساتذہ ہیں, مشائخ ہیں, بزرگ ہیں, درجہ بدرجہ ہر ایک کا اپنا ایک رتبہ اور مقام ہے, لیکن شدید ترین محبت کے مستحق وہ اللہ پاک کی ذات ہے. لیکن اس کے برعکس آپ دیکھ لیں کہ انسان دنیا میں عام طور پر غیر اللہ کی محبت کے اندر جب مبتلا ہوتا ہے تو وہ اسی طریقے سے اندھا اور بہرا بن جاتا ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی جو ہے انسانوں کی محبت میں, بھائی میں فلاں کی محبت میں گرفتار ہوں, کسی یعنی عورت کی محبت میں مبتلا ہو جاتا ہے, کوئی جانور پال لیتا ہے تو اس سے شدید محبت کرنے لگتا ہے, اور اسی طریقے سے کوئی کسی کو دوست بناتا ہے, کہتے ہیں بھائی میرا پکا دوست ہے,
बड़ी हमें बाहमी मोहब्बत है। या दुनिया में बाज़ मरतबा देखते हैं किसी को इमारतों का शौक़ होता है, वो इमारत बनाता है, उससे मोहब्बत रखता है, किसी को गाड़ियों से, किसी को माल से, किसी भी चीज़ से इंसान को मोहब्बत हो जाती है और वो दिल में उसको बसा लेता है। और जिस चीज़ से इंसान शदीद मोहब्बत रखता है फिर उसकी बुराइयों से वो क्या है, बहरा भी बन जाता है और अंधा भी बन जाता है। इसीलिए उलेमा ने लिखा है कि इंसान अपनी मोहब्बत सिर्फ़ अल्लाह पाक के लिए ख़ास कर दे, अल्लाह पाक के साथ शदीद मोहब्बत रखे। तो फरमाया हुब्बुक शैय उमी वसिम, कि तुम्हारा किसी चीज़ से शदीद तरीन मोहब्बत रखना ये तुम्हें अंधा और बहरा बना देता है। तो आप देखते हैं ना बाज़ मरतबा इंसान मना करता है कि भाई नहीं करो, फ़लाँ से ताल्लुक़ नहीं रखो, दोस्ती नहीं रखो। कहते हैं भाई मैं क्यों नहीं रखूँगा। समझाते हैं ना बाज़ दफ़ा इंसान औलाद को समझाता है, मातहतों को समझाता है कि भाई ऐसा नहीं करो ये नुकसान है, तो उसको उसमें कोई बुराई नज़र नहीं आती, कहते हैं कि भाई ये तो अच्छा ही है सारी इसमें। तो ये असल में इंसान अंधा और बहरा बन जाता है फिर। और जब अंधा और बहरा बन जाता है ना, इसको कहते हैं कि दिल का अंधा, एक आँखों का अंधा होना है, एक दिल का अंधा होना है, एक कानों का बहरा होना है, एक दिल के एतबार से बहरा होना है। दिल की भी तो आँखें हैं, कान हैं। तो जब दिल के एतबार से इंसान अंधा और बहरा बन जाता है फिर इसके लिए बड़ी मुश्किल होती है कि सीधे रास्ते पर आ जाए। ये बात समझ में आ रही है। इसी तरीके से बाज़ लोग माल, पैसा, दौलत, उसकी शदीद, कुरान करीम में अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया ना, वइन्नहु लिहुब्बिल खैरि लशदीद अल्लज़ी जमअ मालहु वअद्दद। मुख्तलिफ आयतों में अल्लाह पाक ने कि इंसान के दिल में माल की मोहब्बत बहुत ज़्यादा है। और हदीस में भी लानत है, लुइन अब्दुद्दीनार वअब्दुद्दिरहम। ये बाज़ लोग अब्दुद्दीनार और अब्दुद्दिरहम माल के ग़ुलाम बन जाते हैं और फिर ये माल की मोहब्बत उन्हें अंधा और बहरा बना देती है। ये बात समझ में आई। अगली रिवायत देखें, पढ़े। بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم كل مسلم ترجمہ سن جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ علم حاصل کرنا، علم کی طلب رکھنا، ये हर मुसलमान के ज़िम्मे लाजिम है, हर मुसलमान का फरीज़ा है। ज़रूरी इल्म हासिल करना ये हर मुसलमान का फरीज़ा है। तर्जुमा समझ में आया। तो इस हदीस मुबारका में देखिए इल्म की फजीलत और इल्म की अहमियत बयान की गई। क़ुरान करीम की भी कई मुतअद्दद आयात में इल्म की अहमियत और फजीलत को बयान किया गया है। कुरान करीम में अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं, यरफ़ाइल्लाहुल्लज़ीना आमनू मिनकुम वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात। इससे भी इल्म की फजीलत ज़ाहिर होती है। इसी तरह एक जगह अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं, कुल हल यस्तविल्लज़ीना यअलमूना वल्लज़ीना ला यअलमून। बराबर नहीं हो सकते दोनों। और एक और रिवायत में आता है, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल उलमाउ वरसतुल अंबिया। तो यहाँ पर इल्म के तलब को फरीज़ा करार दिया गया। अला कुल मुस्लिमिन, इस रिवायत में मुस्लिम का लफ्ज़ आया है, लेकिन उलमा ने लिखा है कि इसमें चाहे मर्द हो चाहे औरत सब दाखिल है। इसके मुखातब सिर्फ़ मुसलमान मर्द नहीं हैं बल्कि मुसलमान ख़वातीन भी हैं। तो इल्म हासिल करना तमाम मुसलमान मर्द औरतों के लिए ज़रूरी है। दूसरी बात, अब इस इल्म से कौन सा इल्म मुराद है? एक बात यह है बुनियादी कि कौन सा इल्म मुराद है। एक तो जो इल्म है, इल्म माद, कुरान, हदीस, फ़िका, ये उलूम, दीनी उलूम, ये इल्म माद है, ये इंसान को आखिरत में कामयाब करवाते हैं। एक इल्म माश है, इल्म माश अलग चीज़ें हैं। हम माशियात पढ़ते हैं, साइंस पढ़ते हैं, इंग्लिश पढ़ते हैं, मैथ्स पढ़ते हैं, बायोलॉजी पढ़ते हैं, इकनॉमिक्स पढ़ते हैं, वो इल्म माश है। तो यहाँ पर जो मुराद है, याद रखें यहाँ पर मुराद क्या है, हुजूर अलैहिस्सलाम पर कुरान करीम नाजिल हुआ। बात समझ में आ रही है। इससे उलूम नबूवत मुराद है, इस इल्म से मुराद इल्म नबवी मुराद है, दीन का इल्म मुराद है। बात समझ में आ रही है। दूसरी बात, किस कदर इल्म हासिल करना फ़र्ज़ है। तो ये समझ लें कि एक तफसीली इल्म है
एक इजमाली इल्म है, बात समझ में आ रही है। तफसीली इल्म इसे कहते हैं कि इल्म को मुकम्मल जुज़ियात के साथ हासिल करना, और जिसके लिए हमारे यहाँ बाकायदा दीनी मदारिस हैं, शोबे दर्स निज़ामी हैं और कोर्सेज़ हैं तकरीबन, जिसमें 8-10-12 साल लग जाते हैं। ये तफसीली इल्म है। तफसीली इल्म हासिल करना ये फ़र्ज़ किफ़ाया है, फ़र्ज़ किफ़ाया है, यानी हर मुसलमान के ज़िम्मे लाजिम नहीं है, वो फ़र्ज़ ऐन होगा। फ़र्ज़ किफ़ाया वो है कि यानी कौम में एक ऐसी जमात ज़रूर हो कि जो मुकम्मल इल्म हासिल करें, ताकि बाकियों को भी सिखाए, मसाइल सिखाए, नमाज पढ़ाए, दीन के अहकाम सिखाए। बात समझ में आ रही है। लेकिन जो इजमाली इल्म है वो हासिल करना हर मुसलमान के ज़िम्मे फ़र्ज़ है, वो हासिल करना हर मुसलमान के ज़िम्मे फ़र्ज़ है। अब ज़ाहिर बात है नमाज़ फ़र्ज़ है, यानी हर अक़्ल बालिग़ मुसलमान पर। तो अब नमाज के का तरीक़ा सीखना, नमाज का इल्म हासिल करना, फिर नमाज की तरीक़ा तरतीब, इसके अरकान, ये सीखना फ़र्ज़ है। अब नमाज के लिए वज़ू शर्त है, अब वज़ू के मसाइल सीखना, वज़ू का तरीक़ा सीखना, ये फ़र्ज़ है। नापाकी के साथ नमाज नहीं होती, कपड़े पाक, जिस्म पाक, ये पाकी नापाकी के मसाइल का सीखना, गुस्ल के, वज़ू के, फ़राइज का, ये सीखना ही क्या है, ये फ़र्ज़ है। तो समझे इससे मुराद क्या है। उलमा ने लिखा है किस कदर इल्म, फ़राइज का इल्म सीखना ये फ़र्ज़ है। ये बात समझ में आ रही है कि इंसान को जो बुनियादी मसाइल जिसकी ज़रूरत होती है ना, बुनियादी मसाइल जिसके बग़ैर इंसान इबादत ही नहीं कर सकता हो, किसी ने नमाज का तरीक़ा भी नहीं सीखा, मसला भी नहीं सीखा, मसले नहीं सीखे, ना वज़ू गुसल का तरीक़ा नहीं सीखा। तो जब वज़ू नहीं होगा नमाज होगी जी, गुसल भी नहीं सीखा, गुसल नहीं हुई तो आगे इबादत का तो तसव्वुर ही नहीं है। बात समझ में आ रही है। रोज़ा है, हज है, ज़कात है, ये सारे मसाइल बुनियादी इल्म जिसे हम कहते हैं, ये सीखना हर मुसलमान के ज़िम्मे फ़र्ज़ है। क़ुरान करीम को तजवीद और तलफ़ुस के साथ सही सीखना ये फ़र्ज़ है। इल्म तजवीद का सीखना तफसीली इजमाल तो फ़र्ज़ है कि जिस यानी इस कदर अदायगी हो कि नमाज अदा हो सके। किसी ने अगर कुरान इतना भी नहीं सीखा कि वो सही नमाज पढ़ने पर कादिर नहीं है, कैसे नमाज होगी, लहन जली होगा, नमाज फासिद हो जाएगी। ये बात समझ में आई। बाज़ उलमा कहते हैं कि इससे मुराद अलल फौर है, अलल फौर मुराद है वो इल्म जिसकी इंसान को फौरन ज़रूरत पड़ जाए। मिसाल के तौर पर आप किसी पर हज फ़र्ज़ नहीं है, उसने हज के मसाइल ही नहीं सीखे, लेकिन उसके पास इतना माल आ गया, वो समझता है कि अब इस पर हज फ़र्ज़ हो गया। जब हज फ़र्ज़ हो गया, इसके ज़िम्मे हज के मसाइल सीखना भी फ़र्ज़ हो गए, हज का तरीक़ा सीखना भी फ़र्ज़ हो गया। समझ में आ रही है बात या नहीं आ रही है। ज़कात किसी पे लाजिम नहीं है, उसने मसाइल नहीं मालूम किए मसलन, लेकिन जिस पर ज़कात लाजिम हो गई और उसको पता है कि मुझ पर ज़कात है, अब ज़कात के मसाइल सीखना भी फ़र्ज़ हो गए। तो बाज़ उलमा फरमाते हैं कि इससे अलल फौर मुराद है वो इल्म जिसकी इंसान को उस वक्त ज़रूरत पड़े, लेकिन बहरहाल इससे बुनियादी इल्म मुराद है, बुनियादी इल्म के जिसके बग़ैर इंसान एक इस्लामी ज़िंदगी गुजार ही नहीं सके, इबादत अदा ही नहीं कर सके। तो इतना इल्म सीखना ही क्या है, हर मुसलमान के ज़िम्मे फ़र्ज़ और लाजिम है। और आज हकीकत यह है कि इज्तिमाई तौर पर हम मुसलमान इस एतबार से बहुत ज़्यादा पस्ती का शिकार हैं, बे इंतहा दुनिया जहाँ के कामों के लिए वक्त है। और ये हकीकत है, आप देख ले बाज़ मरतबा मीडिया वगैरह, और इस पर बाज़ मरतबा में सवालात किए जाते हैं लोगों से मार्केट में। कल भी एक जगह तरतीब एक जगह सामने आई, एक शख्स ने एंकर वगैरह होते हैं कि भाई मैं ज़रा सवाल करता हूँ, मैं सवाल करता हूँ, हालांकि पूरा बाज़ार था भरा हुआ। कहा भाई ये जो कुर्बानी है ये किस पैगंबर की सुन्नत है, यानी इसका जो वाक़या है ये किस पैगंबर से ताल्लुक़ है जी, आप में से कौन बताएगा जी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम, ये सवाल उसने पूछा। एक ने कहा आदम अलैहिस्सलाम, और किसी ने कहा कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम, अक्सर ने कहा पता ही नहीं है, एक ने कहा अल्लाह ताला। यानी ये एक मजाक नहीं है, ये हकीकत है। और ये तो एक आवाम की बात हो रही है, बाज़ मरतबा ख़ास बड़ा तबका पढ़ा लिखा और ऐसा जो कि बाकायदा हमारे यानी मुमलिकत के अहदों में आना और हिस्सा लेना, उनसे भी बाज़ मरतबा इलेक्शन कमीशन वगैरह और इस तरह ये सवाल किए जाते हैं ना। ऐसा है या नहीं, आपके सामने आए होंगे।
कोई सूरह इखलास सुनाने पे कादिर नहीं है, किसी को ये मालूम नहीं है कि हकीकत ये है कि दिन में कितनी नमाज़ें फ़र्ज़ हैं, ये भी बहुत बड़े तबके को नहीं पता। ये बिल्कुल एक आम गांव देहात की बात नहीं कर रहा हूँ, बहुत पढ़ा लिखा तबका तिहाई जो कि यानी आप समझ लें कि सियाह और सफ़ेद का मालिक करता धरता, जब ये सवाल आते हैं तो फिर सब भागने लग जाते हैं, क्यों मैं मुसलमान नहीं हूँ, बहैसियत मुसलमान मुझे दीन की मालूमात का इल्म तो होना चाहिए ना, ईरान तुरान की बातें मुझे मालूम है, मैं हर चीज़ जानता हूँ, सियासत की ऊँच नीच जानता हूँ और हर बड़े से बड़े अहदे का ख्वाहिशमंद हूँ, लेकिन दीन का इल्म मेरे पास इतना भी नहीं है कि मुझे कलमा सही तौर पर आता हो, कलमा भी बहुत सारे गलत सुनाते हैं, नमाज के फ़राइज़ कितने ये मालूम नहीं, वज़ू के फ़राइज़ कितने मालूम नहीं, गुस्ल के फ़राइज़ कितने ये मालूम नहीं, ये बदीही हकाइक हैं और ये लम्हा फ़िक्रिया है, ये कोई बतौर मिजाह या मजाक के नहीं अर्ज़ कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत है। और आज दीन से हमारी लातअल्लुकी का, दूरी का, दीन बेजारी कह दें, ये आलम है, ये हकीकत है बिल्कुल। तो फरमाया तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिम, आप अगर अपने बड़ों से, अब तो सब माशाल्लाह बुज़ुर्ग ही हैं, बल्कि 40 50 60 70 साल पहले हर घर में, ज़रूरी नहीं है कि मदरसे जाना आलिम बनना, हर घर में दीन का बुनियादी इल्म सिखाया जाता था, हर घर में, हमने अपने असातिज़ा से भी सुना, और मैं बचपन से ही भाई बच्चे को जो है इब्तदाई नमाज की किताब, नमाज का तरीक़ा, बाकायदा मसाइल की किताब घर में बच्चे पढ़ लेते थे अपने वालिदैन से, इतना दीनी और बुनियादी इल्म हमारे पाकोहिन के हर घर में मौजूद था, इतनी बरकत थी दीन की कि बच्चा 7 8 10 साल का होता सिर्फ नमाज नहीं वो दीन के बुनियादी मसाइल सीख चुका होता, लेकिन आज तो मोबाइल ने छोटे क्या बड़ों का भी जो है बिल्कुल मामला ख़राब कर दिया है। तो फरमाया तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल मुस्लिमिन, तो फ़राइज़ का इल्म मुराद है, और वो इल्म जो बुनियादी इल्म है जिसके बग़ैर हमें हलाल और हराम, जायज़ नाजायज़ इसकी तमीज़ ही ना हो सके, तो इतना इल्म ज़रूरी है, फ़राइज़ का इल्म हो, नमाज इबादत जो ज़रूरी इल्म है वो सीखना क्या है, फ़र्ज़ है। तीसरी रिवायत पढ़ते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما قل وكفى خير مما كثر وألهى। तर्जुमा सुने, जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि वो माल जो थोड़ा हो और किफ़ायत करने वाला हो, वो माल जो थोड़ा हो और किफ़ायत करने वाला हो, काफ़ी हो जाने वाला हो, खैरुन वो उस माल से बेहतर है, मिम्मा कसुर जो बहुत ज़्यादा हो लेकिन वह अल्लाह गाफिल कर देने वाला हो। तर्जुमा समझे, कल माने कम होना, कफ़ा माने काफ़ी होना, कसुर माने ज़्यादा होना, अल्लाह माने गाफिल कर देना। तो मा कल व कफ़ा, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो माल जो मकदार में तो कम हो इंसान के पास लेकिन काफ़ी हो जाने वाला हो, कि इंसान की गुजर बसर आफियत के साथ हो जाती हो, इज़्ज़त के साथ, वो माल बदरजहाँ बेहतर है उस माल से जो है तो बेतहाशा बहुत ज़्यादा लेकिन अल्लाह इंसान को आखिरत से गाफिल कर देने वाला हो। ये फिर से तर्जुमा जी, तर्जुमा फिर से, मा कल्ल व कफ़ा खैरु मिम्मा कसुर व अल्लाह, वो माल कल्ल जो कम हो लेकिन वकफ़ा और किफ़ायत करने वाला हो, काफ़ी हो जाने वाला हो, खैरुन वो ज़्यादा बेहतर है, मिम्मा उस माल से, कसुरा जो हो तो कसरत के साथ लेकिन अल्लाह गाफिल कर देने वाला हो। लिख लिया, तो देखें तर्जुमे से ही बिल्कुल मतलब आप हज़रात के सामने वाज़े हो गया, कितनी कीमती बात, सारी ही कीमती बातें हैं, और हुज़ूर अलैहिस्सलाम के इरशाद मुबारक तो ज़ाहिरी बात है, क्या ही मकाम और मर्तबा है अहादीस मुबारका का। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो माल जो कम हो थोड़ा हो लेकिन किफ़ायत करने वाला हो, सिर्फ ये नहीं फरमाया थोड़ा हो, देखिए थोड़ा हो लेकिन किफ़ायत करने वाला हो, वो ज़्यादा बेहतर है उस माल से कि जो मकदार में तो ज़्यादा हो लेकिन गाफिल कर देने वाला हो। दो चीज़ें होती है दुनिया में, एक कसरत एक बरकत। हम आम तौर पर इसमें गलत तरतीब पे चलते हैं, गलत फहमी का शिकार होते हैं,
हम अगर दुआ करते हैं, हम कसरत मांगते हैं ना, अल्लाह ज़्यादा माल दे रहे, हम दुआ करते हैं भाई आप दुआ फरमाएं कि बहुत माल आ जाए, ऐसे हम कहते हैं ना दुआ करो यार बहुत माल आ जाए मेरे पास, फिर ऐसा करेंगे ऐसा करेंगे, नहीं। उलेमा ने लिखा कसरत नहीं बरकत की दुआ मांगे, कसरत और बरकत में फ़र्क है ना, कसरत और बरकत में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। कसरत इंसान के लिए फ़ायदे का बाइस नहीं होती हर जगह, बरकत से इंसान फ़ायदे में जाता है। बरकत ये है कि माल थोड़ा है लेकिन अल्लाह पाक सारी ज़रूरतें उससे ही पूरी कर देते हैं। कसरत ये है कि माल बहुत आ रहा है लेकिन कैसे जा रहा है कहाँ जा रहा है पता ही नहीं है, ज़रूरियात ही पूरी नहीं हो रही। इसे आजकल लोग कहते हैं ना कि भाई पहले क्या थी, आमदनी कम थी लेकिन बरकत थी माल में, लोग कहते हैं ना पैसे में बरकत थी, थोड़े पैसे में सारी ज़रूरियात भी पूरी हो जाती, अच्छा गुजारा होता। आज पैसा बहुत है, ज़राए बहुत है लेकिन पूरा ही नहीं हो रहा, हर इंसान फिर भी परेशान है। सिर्फ गरीब नहीं बल्कि लखपति भी परेशान, करोड़पति अरबपति भी ज़्यादा परेशान है। क्यों? उनके पास पैसे की कमी है, फिर क्यों परेशान है? ये वजह है। वो माल आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो थोड़ा हो लेकिन किफ़ायत करने वाला हो। और अल्लाह पाक जब माल में बरकत आता फरमाते हैं ना, फिर इंसान के पास थोड़ा सा होता है, थोड़ा आता है लेकिन उसकी सारी ज़रूरियात भी पूरी होती है और उसको कोई टेंशन परेशानी भी नहीं होती। अल्लाह पाक सारी ज़रूरियात ऐसी पूरी करते हैं। हुज्जतुल इस्लाम हज़रत मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह जिस ज़माने में देवबंद में थे, देवबंद के बानी भी थे, गालिबन एक रुपया या दो रुपया कितने जहन में इस वक्त तो नहीं है सही तादाद, तनख्वाह थी हज़रत की। तो हिंदुस्तान में एक रियासत के नवाब ने हज़रत को पैगाम भेजा, बहुत बड़े आलिम थे और अल्लाह पाक ने बड़ा नवाजा था इल्म से तक्वा से, कि आप हमारी रियासत में आए। उन्होंने अपना एक सरकारी मदरसा बड़ा दारुलूम बनाया। उनको किसी ने कहा कि अगर आप इनको बुला लें तो आपका ये मदरसा चलेगा, अगर आप हज़रत मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी को राज़ी कर ले तदरीस पर। उन्होंने ख़त लिखा और कहा कि हम आपको 100 रुपया तनख्वाह देंगे, 100 रुपया, हज़रत की तनख्वाह 1 रुपये है, और उन्होंने पेशकश की 100 रुपये की उस वक्त के हिसाब से। मिसाल के तौर पे आजकल किसी की मिसाल के तौर पे 1000 रुपये है और उसको कहा जाए कि आपको 1 लाख रुपये देंगे, कितना फ़र्क है। तो कहा कि 100 रुपये देंगे आप हमारे पास आ जाए और सारी सहूलियात मुराद देंगे। फरमाया भी मेरी तो रुपया 2 रुपया गालिबन बताए इतनी तनख्वाह है, उसमें जो है 4 आने घर वालों पर ख़र्च होते हैं, 4 आने जो है फ़िलहाल ज़रूरियात पे, और बाकी जो बचते हैं वो मैं गरीबों ज़रूरतमंदों को देता हूँ, और इसके बाद भी 4 आने बचते हैं उसके लिए ख़र्च करने पर जो है मसारिफ ढूंढने पड़ते हैं। तो 100 रुपये दोगे उसमें 1 रुपये ख़र्च करके 99 रुपये के लिए मैं कहाँ मसारिफ ढूंढता फिरूँगा, मैं नहीं आ सकता। तो देखिए ना अल्लाह पाक ने इतनी बरकत दी थी कसरत, आज हम कसरत के पीछे भाग रहे हैं ना, हमने किसी तरीके से पैसा ज़्यादा हो जाए माल ज़्यादा हो जाए लेकिन मसले हल नहीं हो रहे तब भी, क्यों? कसरत से मसले हल नहीं होते, मसले हल होंगे बरकत से। अल्लाह पाक हमेशा बरकत की दुआ मांगे, और उम्र में भी सिर्फ माल में नहीं। जैसे बाज़ दफ़ा हम दुआ देते हैं ना कि अल्लाह पाक लंबी उम्र दे, उमर खिज़र दे, हमारे शेख हज़रत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह हमेशा ख़त में, जब इस्लाही ख़त व किताबत हज़रत से होती थी, अगर कोई ये लिखता था कि अल्लाह पाक लंबी उम्र या जो है उम्र की कसरत की दुआ देता था तो वो काट देते थे, नाराज़ है। फरमाया उम्र में बरकत की दुआ करें, ये लिखते थे जवाब में उम्र में बरकत की। इसीलिए बाज़ मरतबा सिर्फ उम्र की कसरत की दुआ करना ये सही नहीं है, बाज़ मरतबा तो अर्ज़ल उम्र से तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने ही पनाह मांगी है, इंसान ऐसी उम्र को चला जाए कि बिल्कुल दूसरों का मोहताज हो जाए, उसको पसंद नहीं किया गया। बल्कि उम्र थोड़ी हो लेकिन अल्लाह पाक इन थोड़ी उम्र में ज़्यादा काम ले ले। हज़रत मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह कितना बड़ा नाम है, आप हज़रत सुनते हैं तसानीफ़ दारुलूम देवबन उनका सदक़ा जारिया, गालिबन इंतकाल 50 साल से भी कम उम्र में हुआ, आप यकीन करेंगे गालिबन 48-49 साल, 50 साल उम्र भी नहीं थी, कम उम्र में थे। इसी तरह हमारे बहुत सारे बुज़ुर्ग उलमा कम कम उम्रों में इंतकाल हुआ लेकिन उनकी तसानीफ़ आप देखें तो इंसान यकीन ही नहीं कर सकता कि इतने थोड़े वक्त में इन्होंने एक काम अल्लाह पाक ने इनसे लिया। तो उम्र में जो बरकत होती है ना वो असल चीज़ है, माल हो उम्र हो दूसरे कोई भी दुनियावी असबाब हो तो हमेशा बरकत की दुआ मांगी जाए न कि कसरत की। तो इसमें आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मा कल्ला व कफ़ा खैरु मिम्मा कसर व अल्हा, कि वो माल जो कम हो लेकिन किफ़ायत करने वाला हो, थोड़ा हो लेकिन हलाल का हो,
थोड़ा हो लेकिन इंसान ज़िंदगी आफियत इज्जत के साथ उस पर बसर कर सके, बुनियादी ज़रूरियात पूरी हो सके इंसान की, बस ये असल चीज़ है। बमुकाबले उसके कि माल तो बहुत आ रहा है लेकिन बाज़ दफ़ा ये माल इंसान को नाफरमान और सरकश बना देता है, ये अल्लाह पाक का बागी बन जाता है। ये माल ऐसी चीज़ है ना कि इंसान क्या है, फिर इंसान बिल्कुल गलत रास्ते पे चल पड़ता है। तो माल बहुत आ गया लेकिन साथ में बुरी आदतें भी आ गई। अब बाज़ दफ़ा देखते ना, एकदम जब पैसा या नीचे जो सीधा बगैर मेहनत के मिल जाता है औलाद को, तो बाज़ मरतबा ऐसा भी है ना कि अब आ गया फ़ौरन तो बस चले, अब गलत रास्ते पर चल पड़े, नशे शुरू हो गए, जुए सट्टे शुरू हो गए और गलत काम शुरू हो गए। तो बाज़ मरतबा ये कसरत, माल की जो कसरत है, ये इंसान को तकब्बुर में, गफलत में, गुनाहों के अंदर मुब्तला कर देती है और इंसान की आखिरत बर्बाद हो जाती है। अल्लाह पाक हमें सही अमल की तौफीक अता फरमाए।